नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में हार्दिक स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आज हम तालीसादी चूर्ण के बारे में चर्चा करेंगे। तालीसादी चूर्ण के सेवन से खांसी, विशेषकर सूखी खांसी, जीर्ण ज्वर, अग्निमांद, संग्रहणी, अरुचि और पाचन शक्ति की कमी आदि विकारों में बहुत ही फायदा होता है। यह चूर्ण कुछ उष्ण पाचक, अग्नि प्रदीपक और दस्त को रोकने वाला है। इसका उपयोग सूखी खांसी में विशेष किया जाता है। वात या पित्त प्रकोप के कारण कफ सूख कर छाती में बैठ जाने पर सूखी खांसी उठती है। इसमें खांसी ज़्यादा होना, बहुत खांसने के बाद थोड़ा सा कफ का कड़ा पीला टुकड़ा सा बाहर निकल जाने पर कुछ देर के लिए शांति मिलना, खांसते समय छाती में मीठा मीठा दर्द, नसों में खिंचावट, प्यास और कंठ सूखना, आँखें और चेहरा लाल हो जाना आदि उपद्रव उत्पन्न हो जाते हैं। ऐसी दशा में तालीसादी चूर्ण के उपयोग से बहुत शीघ्र लाभ होता है, क्योंकि यह कफ को पिघलाकर बाहर निकाल देता है तथा पित्त की गर्मी को शांत कर तरी बनाए रखता है। श्वास नलिका में से कफ निकल जाने पर खांसी स्वयं बंद हो जाती है। इसके अतिरिक्त अरुचि आदि को नष्ट करने के लिए भी यह उपयोग में लिया जाता है। तालीसादी चूर्ण तालीस पत्र, काली मिर्च, सौंठ, पीपल, बंसलोचन, छोटी इलायची और मिश्री के मिश्रण से बनाया जाता है। तालीसादी चूर्ण 2 से 3 मासे सुबह शाम शहद या घी के साथ देने से अत्यंत लाभ करता है। तालीसादी चूर्ण बैद्यनाथ, श्री श्री, झंडू, डाबर आदि ब्रांडों में उपलब्ध है, जो कि आप अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक मेडिकल एवं ऑनलाइन माध्यम से मंगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अन्य आयुर्वेदिक दवाइयों की जानकारी चाहते हैं तो कृपया आयुर्वेदिक उद्धार की प्लेलिस्ट को अवश्य देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें।